जनता की आवाज, मन की बात, जनता के साथ हमारा राजस्थान न्यूज पर देखिए। नमस्कार, मैं हूं पीएन योगी और आप देख रहे हैं हमारा राजस्थान न्यूज। प्रोग्राम सीधी बात के तहत आज हम पहुंचे हैं पंचायत समिति पीलीबंगा की ग्राम पंचायत दुलमाना में और हमारे साथ मौजूद है यहाँ की सरपंच कृष्णा देवी जी। तो बात करेंगे इनसे कि कितना विकास कार्य इनके कार्यकाल में आज तक हुआ है। कृष्णा जी, पहले तो हमारा राजस्थान न्यूज की सीधी बात प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आपका भी। जी कृष्णा जी, आपने आज तक अपने कार्यकाल में के अंदर कितना बजट खर्च कर दिया है? हमने 2 से 2.5 करोड़ के लगभग खर्च कर दिया। जी कृष्णा जी, जो प्रधानमंत्री आवास की एक योजना चली है और जिसमें बीपीएल परिवारों को व अन्य पिछड़े लोगों को बहुत सारी लाभ सरकार की तरफ से पहुंचा है, तो आपके यहाँ लोगों को कितना लाभ पहुंचा है? कितने लोगों के प्रधानमंत्री आवास पहुंचे? हमारे यहाँ लगभग 84 के करीब बन चुके हैं। जी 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 84 लोगों के प्रधानमंत्री आवास बनके कंप्लीट यहाँ हो चुके हैं। जी सरपंच साहब, अगर देखा जाए तो स्वस्थ भारत मिशन के तहत ये एरिया थोड़ा बेकवेर दिखाई दे रहा है और यहाँ लोगों में वो सूझबूझ पहले नहीं थी, लेकिन अब की बार जैसे स्वस्थ भारत मिशन ये प्रोग्राम चला है तो इसके तहत लोगों का रुझान क्या है, क्या रुक रहा है? स्वस्थ भारत मिशन के तहत आपने यहाँ क्या क्या कार्य करवाया? हमने यहाँ काफी शौचालय बनवा दिए हैं। यहाँ पे पहले धमाका कुई थी और उसको जैसे प्रेरित कर करके लोगों को उसको धमाका कुई को बंद करवा के तो शौचालय बनवा दिए। जैसे काफी बनवा दिए, 200-300 के करीब शौचालय बनवा दिए। सरपंच साहब, जैसे आप नारी शक्ति हो और नारी शक्ति को लेकर ग्रामीण क्षेत्र पे जो शिक्षा का सत्र है वो काफी पिछड़ा हुआ है, तो यहाँ आपकी ग्राम पंचायत में आपके सरपंच पदभार संभालने के बाद में यहाँ का सत्र कैसा रहा है? पढ़ाई का सत्र अच्छा रहा है सर। हमारे शिक्षा का सत्र यहाँ पर बच्चों को, लड़कियों को काफी प्रेरित किया जा रहा है अभी सरकारी स्कूल में एडमिशन करवाने के लिए और यहाँ पर टीचर भी अच्छी मेहनत कर रहे हैं पढ़ाई के लिए। हम भी समय समय पर स्कूलों में जाते हैं, हम देखते हैं उनको और बच्चों लड़कियों को प्रेरित करते हैं। टीचर्स को ही कहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा इन पर ध्यान दिया जाए, तो पहले से ही यहाँ पर काफ़ी सुधार है। सरपंच साहब, यहाँ जैसे देखा जाए तो चुनाव का वक्त अभी नज़दीक है और आचार संहिता भी अभी लगने वाली है, तो यहाँ मौजूदा सरकार की छवि कैसी है? अच्छी है सर, अच्छी है, काफ़ी अच्छी है। जैसे विधायक जी ने भी हमारे काफ़ी बजट दिया है यहाँ पे। जैसे बाबा रामदेव मंदिर में सामुदायिक भवन है, उन्होंने दिया है 5 लाख रुपए सामुदायिक भवन के लिए, अड्डा रोड़ी के लिए दिया है। काफ़ी सहयोग रहा है जैसे मेरी जी। तो आपके कहने मुताबिक जैसे देखा जाए तो आने वाले जो विधानसभा चुनाव है इसमें यहाँ कौन से प्रत्याशी आपको दमदार दिखाई दे रहे हैं? सर इसके लिए तो क्या कह सकते हैं बस अपना तो इतना ही कह सकते हैं भी अच्छा किया है इस सरकार ने, करे सहयोग दिया है, काफ़ी दिया है ऐसे। जी बिल्कुल। सरपंच साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमारा राजस्थान न्यूज़ को अपना कीमती समय दिया। ये थे हमारे साथ ग्राम पंचायत दुलमाना से सरपंच साहब कृष्णा देवी और मैं आपके साथ पीएन योगी। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नए विकास कार्य, नए मुद्दों के साथ। तब तक देखते